अस्सलाम वालेकुम। मैं आज लाहौर में अपने कंस्ट्रक्शन मटेरियल की जब रेट्स पता करने गया, मैंने जाके जब सैनिटरी का पता किया, मैंने जब सरिये का रेट का पता किया, जब मैंने ओवरऑल मटेरियल का पता किया, तो मुझे अंदाज़ा हुआ कि इस 3 से 4-6 महीने के अंदर जो हालात और जो डॉलर की महंगाई रेट बढ़ने से जो एक इन्फ्लेशन बढ़ा है, उससे मटेरियल बहुत ज़्यादा बढ़ गया है। तो अब क्या ये क्वेश्चन पैदा होता है कि क्या हमारी कंस्ट्रक्शन कास्ट ऊपर चली गई है? क्या अब घर बनाना जो हम पहले 3,000, 3,500 या 4,000 रेट के ऊपर घर